जनशक्ती न्यूज जनतेसाठी जनतेसोबत माजी आमदार कॉम्रेड नरसय्या अडम्मास्तर यांच्या प्रयत्नातून यशस्वी झालेल्या कुंभारीतील आशिया खंडातील सर्वात मोठा रेनगरचा महागृह प्रकल्प पाहण्यासाठी मागच्या आठवड्यात इरफान सय्यद सर यांच्या नियोजनानुसार शहर काजी सय्यद मुफ्ती अमजद अली काझी यांच्यासह मुस्लिम समाजातील प्रतिष्ठित नागरिकांनी भेट दिली त्यानंतर सोलापूर शहरातील मुस्लिम समाजातील इतर प्रतिष्ठित नागरिकांनीही रेनगर पाहण्याची इच्छा इरफान सरांकडे व्यक्त केली त्यानुसार दिनांक एकोणतीस फेब्रुवारी दोन हजार चोवीस रोजी दुसऱ्या टप्प्यातील पाहणी दौरा संपन्न झाला यामध्ये जमियत उलमाई हिंदचे जिल्हाध्यक्ष इब्राहिम कासमी नासेर खलिफा महाराष्ट्राचे प्रसिद्ध इतिहासकार सरफराज अहमद सोशल महाविद्यालयाचे माजी प्राचार्य दलाल सर मौलाना मोहम्मद गौस कास्मी रिफा फाउंडेशनचे अध्यक्ष रियाज सय्यद शफी कॅप्टन सर हाजी पैगंबर शेख आईना हॉटेल्चक हाजी मुश्ताक तलवार इकबाल तडकल हाजी मुनाफ चौधरी हाजी फयाज बागवान मुश्ताक बागवान अशफाक मेंबर हुसैन बख्शी एडवोकेट महबूब कोथिमिरे हाजी इश्तियाक शाहजी हाजी सलीम पजनीगर गुफरान सय्यद खालिक मंसूर यांच्यासह इतर प्रतिष्ठित नागरिकांचा समावेश होता प्रारंभी सेक्रेटरी युसुफ मेजर यांनी प्रास्ताविक कुसुफ मज्जर मास्तर यांच्याकडे कोणतेही राजकीय पद नसताना केवळ आत्मविश्वास आणि लोकांच्या विश्वासाच्या बळावर आशिया खंडातील सर्वात मोठे गृहप्रकल्प त्यांनी उभे केले महाराष्ट्राचे प्रसिद्ध इतिहासकार सरफराज अहमद यांनीही रेनगर प्रकल्पाला सदिच्छा भेट दिली

वर्ग की नज़ारक को तो समझते हुए इस मुल्क में डेमोक्रेसी और सेक्युलरिज्म को बचाने के लिए वोट करते हैं तो अरुणास्टर एम एमएलए बन सकता है आप सोच कर अगर कुछ करना चाहते हैं और जिस शख्स ने आपके लिए बहुत कुछ किया है उसको अगर कुछ देना चाहते हैं तो ये बहुत बड़ा मौका है इसके बाद में हमारे पास कोई मौका बचने वाला नहीं क्योंकि मुझे नहीं लगता दो हजार चौबीस के बाद इंडिया में डेमोक्रेसी भी बचेगी

डोर टू डोर जाना घर के उधर जाकर जाना अपनी सारी बातों को बुलाकर हम भाजपा कांग्रेसों को दे चुके हैं और ये सबके सामने की है तो मैं तो ये सारी चीजों को देखते हुए हालात को देखते हुए मैं सभी बैठे तमाम जुम्मेदारों से मौका आने वाले कल में विधानसभा के अंदर जाना हमारे मानसर का मौक मौसम बहुत जरूरी है

ऐन वेळेत भावनेच्या भरात वाहून न जाता जनतेने योग्य निर्णय घ्यावा असे आवाहन करत मौलाना इब्राहिम कासमी यांनी अडम मास्तरांना पाठिंबा दर्शवला और हर चीज के प्रोजेक्ट को फोड़, यानि पुवाई को रोकना, को नष्ट ना करना, पूरी कौन की रहनुमाई करना हमारी जिम्मेदारी है। इसलिए बहुत जरूरी है कि जिम्मेदार हजरत अपनी आवाज की सही रहनुमाई करे। बहुत सी बातें मतलब देखने में यह आता है कि आयन तरीफ मौत के जहे हम बिखर जाते हैं। और दिखाने की वजह से सही माने में हम नतीजे तक नहीं पहुंच पाते तो दिशाओं में बोल रहा हूँ दिशा नहीं बल्कि तो सब जानने वाले हैं तो सब जानते हैं तो ये जो बिखरना हमारा हो रहा है इसको मुनजम करने की जरूरत है हर मतलब यही होता है तो अभी जो बातें आई हैं उसके एक एक लफ्ज से मैं उत्तर लेकिन ये है हम सब का में मुनजम होना और काम के साथ खड़े होना ये काम जो है जैसे कि लैंग्वेज में कहावत है आरे आरे आरेत ना के अब मुश्क असली वही होता है जो खुद महत्वता है मुश्क बेचने वाले को बोलना नहीं पड़ता ये मुश्क बहुत अच्छा है या ऐसा है वैसा है उसकी तो तारीफ करने की जरूरत नहीं है तो काम बहुत कुछ बोलता है एक्शन से या प्रसंगी उपस्थित असलेले मुनाफ चौधरी यांनीही आपली प्रतिक्रिया व्यक्त केली शेवटी आडम मास्तर यांनी उपस्थितांना संबोधित केले बारा वर्षांचा संघर्ष आलेले अडथळे आणि संकटावर मात करत मिळवलेला विजय यावर भाष्य करत मास्तर यांनी गरीब महिलांच्या डोक्यावर असलेले सहाशे कोटींचे कर्ज माफ करून आणण्यासाठी आगामी विधानसभा निवडणुकीत आपल्याला निवडून देण्याचे खुले आवाहन त्यांनी केले सामने आप देखो कितने पैसे हमने लाया केंद्र सरकार के तरफ से 210 करोड़ बहत्तर लाख राज्य सरकार के तरफ से दो सौ करोड़ छियाली लाख बैंक के तरफ से दो करोड़ अट्ठावन लाख और इसमें हम बोलते हैं एक रुपये भी ब्याज नहीं देना करके सरकार के सामने छह महीने जिद्दोजहद किया मैं पचास बार बंबई गया दो सौ सत्तर करोड़ रुपए बिल ब्याज हमको मिला है ये सब मिलकर नौ सौ सदसठ करोड़ अंसी लाख पूरा ये पूरा सौ इसमें तीन सौ करोड़ ये माड़ा के पास आकर पड़े हैं उसमें पानी ड्रेनेज रस्ते आंगनवाड़ी प्राथमिक स्कूल और रास्ते पर के खंबे <कककिण> इसके रास्ते तीन सौ करोड़ यानी अभी तक बारह सौ करोड़ रुपया एक चार नहीं पीते चा हुए एक बजी नहीं देते हुए हमने सरकार के तिजोर से लाया हो हमारा ही है मैं तीन बार आमदार बना आखिरी वक्त ऊपर जाने का मेरा लेकिन एक ही मेरी अपेक्षा अच्छा है ये जो गरीब महिला है सजान लोगों का नाम मंजूर हुआ और बीस साल तक महीने को इक्कीस सौ बावीस सौ रुपए भरना इससे हम मुक्ति चाहते हैं। वो मुक्ति की लड़ाई ही होती है ऐसे इसके वास्ते हम खुले दिल से आपको बोल रहे हैं एक बार आदम मास्टर को आप पर चढ़ाओ ये 600 करोड़ माफ कर कर तो शोलापुर आऊंगा नहीं तो मेरा मुर्दा शोलापुर यानंतर प्रत्यक्ष रेणगरचा पाहणी दौरा सुरू झाला साडेचारशे एकराचे विशाल साम्राज्य मॉडेल हाऊस प्रशस्त रस्ते महिलांसाठी बांधण्यात आलेले कौशल्य विकास प्रशिक्षण केंद्र वॉटर प्लांट आदी सुविधा पाहून सर्वांना आश्चर्याचा धक्का बसला रेनगर प्रकल्पाच्या माध्यमातून प्रत्येक लाभार्थ्याला वन बीएचक सदनिका मिळणार असून यात लिव्हिंग रूम बेडरूम किचन बाथरूम आणि गॅलरीचा समावेश आहे तसेच लाभार्थी महिलांना कौशल्य विकास प्रशिक्षण देण्याच्या दृष्टिकोनातून रेनगरमध्ये अनिल पंधे इनोव्हेशन व कौशल्य विकास प्रशिक्षण केंद्राची उभारणी करण्यात आली आहे यामध्ये पापड उद्योग शिवण क्लास कम्प्युटर कोर्सेस आणि इतर कौशल्य विकासाचे प्रशिक्षण देण्यात येणार आहे या संपूर्ण पाहणी दौऱ्यात स्वतः स्वत आडम मास्तर रस्गरच्या चेअरमन नलिनीता इकलबुर्गी आणि सेक्रेटरी युसुफ मेजर यांनी आलेल्या विविध पक्षांचे नेते आणि प्रतिष्ठित नागरिकांना प्रकल्पाची सविस्तर माहिती दिली प्रसंगी दाऊद शेख इलिया सिद्दीकी आसीफ पठाण अकिल शेख जावेद सगरी रहीम पंधे खाजा करजगी अफाक बागलकोटे अरुण समल आणि रेनगरचे इतर कार्यकर्ते उपस्थित होते हा प्रकल्प पाहिल्यानंतर अनेकांनी या प्रकल्पाची तोंड भरून स्तुती केली पाहुयात कोण काय ते आज शहर के बहुत ही मज़दत जिम्मेदारान के साथ जो है यहाँ नगर में जो आलम मास्टर साहब उनकी पूरी टीम ने जो बहुत ही कुर्बानियों के साथ एक पूरा शहर आबाद किया है उसको हमने देखा और देखने के बाद दिल से बहुत खुशी हमको महसूस हुई और इतने मतलब इन्हें तीस हज़ार घरों का काम इसका भी हमको एहसास हो रहा है कि जो कुर्बानियाँ और जो मेहनतें इसके पीछे लगी है और जो इस्तकाल के साथ जो काम हुआ है तो हम दिल की गहराई के साथ सभी की तरफ से उनको मुबारकबादी पेश करते हैं और हम सुनते ही रह रहे थे इस चीज़ को लेकिन आज अपनी आंखों से देखकर हमें बहुत खुशी हुई और फिर दिल की गहराइयों से एक मरतबा हम उनको मुबारकबाद तीस हज़ार मकान बनाना शोलापुर शहर के अंदर ये कोई मामूली बात नहीं थी मगर नामुमकिन बात को उन्होंने मुमकिन कर दिखाया हम सिर्फ सुनते थे कि जो है तीस हज़ार मकान बने हैं आज आज सबक जाना प्रत्यक्ष जना है आकर देखने के बाद ये चीज़ का एहसास हुआ और दिल खुशी से हमारा समाया नहीं जा रहा है समझना कि इतना बड़ा प्रोजेक्ट जाना इतनी बारह तेरह साल की मेहनत के बाद इन्होंने जाना ये अंजाम दिया समझना और इतने गरीब लोगों के लिए जाना अपना तीस हज़ार लोगों के लिए जाना घर का अपना इंतज़ाम किया जहाँ पर पानी लाइट और ड्रेनेज और रोड के तमाम इंतजाम जना पूरे हो चुके हैं आज हम ये सब देखने के बाद शहर से जितने जिम्मेदार आए थे ये सब अपने आंखों से देखने के बाद दिल से एक दुआ निकलती है कि अल्लाह ताली समझाना मास्टर को और ज़्यादातर हयाती दे और उनको ताक़त दे और सेहत दे और आगे जो बाकी जो काम बचा है वो उनके हयाती में मुकम्मिल करे और अपने नजरों के सामने पूरी चीज़ें देखें ऐसी दुआ करते हुए मैं तमाम लोगों की तरफ से जना उनका शुक्रिया अदा करता हूँ और उन्हें मुबारकबाद देते हुए अलहमदिल्ला बहुत ही तारीफ़ काबिल इन्होंने यहाँ पर मकाना तमीर के एक छोटी सी बात में ये नया सिटी बना ऐसा बनाया इन्होंने अलहमदिल्ला तीस हज़ार मकाना की तमीर का ये प्रोजेक्ट है जिसमें पंद्रह हज़ार मकान यहाँ इन्होंने बनाया इसमें सारी चीज़ों की जो सुविधाएं हैं जैसा कि लाइट है ड्रेनेज है और रोड है ये और पानी है ये सारी चीज़ों की इन्होंने व्यवस्था की और देखकर बड़ा ही दिल खुश हुआ मैं दिल की गहराइयों से तमाम शोलापुर शहर के ज़िम्मेदार जो इस वक्त मौजूद हैं और जो गैर मौजूद हैं उन तमाम लोगों की जानब से अरे मास्टर साहब का मैं दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ और तो हमने देखा यहाँ पे जो इतनी अच्छी क्वालिटी है इतना अच्छा मकान जो गरीब लोग ये ऐसे मकान में रहने का सोच भी नहीं सकते थे जिनके घरों पे उनके नंबर प्लेट नेम प्लेट के साथ घर बने हैं तो ऐसे घरों के की जो अडम ने लोगों गरीब लोगों को घर दिए तो इसके लिए सभी सभी मुस्लिम समाज के लिए खास मुस्लिम समाज के लिए इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि तीस हज़ार घर कुल योजना में से बाईस हज़ार पाँच सौ से ज़्यादा घर ये मुस्लिम समाज के लिए दिए गए तो इस वजह से मुस्लिम समाज इनका तह दिल से शुक्रिया अदा करता है और साथ ही साथ उन्होंने जो अपने भाषण में कहा कि मुझे अगली बार तुम निवड़ के दो जो अब दो लाख का लोन है हर महिला इस पर छः करोड़ का जो तो इस योजना पे एक लोन है वो लोन बोझा ये बोझा कैंसिल करके आऊँगा या फिर अपनी लाश को मरने के बाद मर के ही आऊँगा तो इतनी बड़ी बात जब एक आमदार साहब बोलते हैं तो हमारा भी फर्ज है कि ऐसे लोगों के साथ खंभेपने साथ रहे और उनको आने वाले इलेक्शन में या फिर वो जहाँ भी ऐसे उनकी इच्छा है तो वहाँ तक उनको पहुँचाए और अपने हक़ के लिए जो लड़ता है इंसान उसके साथ दे जय है तीस हज़ार मकान बनाना एक मामूली बात नहीं है ये उनके पास सत्ता नहीं है कोई अब आमदार नहीं खासदार नहीं मंत्री नहीं है ये मंत्री खासदार आमदार भी कोई नहीं कर सकता सोलापुर शहर के लिए एक मुस्लिम की तीस हज़ार बाईस हज़ार मुस्लिम के लोगों के लिए घर दिया गया है ये मामूली काम नहीं है उन कितना शुक्र अदा करेगी हेडमास्टर का वो बहुत कम है ये इसको ये काम को तोड़ी नहीं है तो हम हमारे सोलापुर शहर से हमारे मोहल्ले से उनका तहदी शुक्र अदा करते हैं सोलापूर शहर हे कामगारांचं शहर म्हणून ओळखलं जातं पण दुर्दैवानं एकोणीसशे साठ सत्तरच्या नंतर जागतिक परिस्थिती बदलत गेली आणि सोलापुरातल्या गिरण्या वगैरे बंद पडल्या गिरण्या बंद पडल्यानंतर इथला जो कामगार चाळ्यांमध्ये किंवा वेगवेगळ्या ठिकाणी राहत होता तो अक्षरशः रस्त्यावरती आला त्याला रोजगारही राहिलं नाही राहायला घर राहिलं नाही सोलापूर हे असं दुर्दैवी शहर आहे ज्याची लोकसंख्या महसुली जनगणनेत वाढण्याऐवजी घटली होती त्याचं कारण हे होतं या शहरामध्ये वाढती बेरोजगारी अशा बिकट परिस्थितीमध्ये आडम मास्तरांनी कामगारांची गरज लक्षात घेऊन इथे दोन मोठ्या घरकुलाच्या योजना पूर्णत्वास नेल्या जगभराचा जरी आढावा घेतला आपण तर इतक्या मोठ्या योजना कुठेही तुम्हाला आढळणार नाहीत पूर्वीचं जे घरकुल होतं गोदिपोई ते व आशिया खंडातलं पहिलं सर्वात मोठं घरकुल होतं आता हे जे आहे जागतिक पातळीवरचं पहिलं इतकं मोठं घरकुल आहे किंवा गृहनिर्माण संस्था आहे तर अशा माणसानं ज्यां ज्या कामगारांचं दुःख समजलं त्या कामगारांचं नेतृत्व कर करणं खूप गरजेचं आहे त्या दृष्टीनं इथल्या लोकांनीही त्यांचा विचार केला पाहिजे असं मी अडममास्तर साहब का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि इन्होंने मुस्लिम के लिए बहुत ही अच्छा है ये जो मकन बना आने वाले दिनों में मैं समझता हूँ जो काम करते हैं ऐसे आदमी को आमदार के लिए चुन को देना अभी मौका भी है तो तमाम मुस्लिम लोगों से मैं ये अपील करता हूँ कि जो आदमी काम करता है हमारे लिए मुस्लिम समाज के लिए तो सब बातें करते हैं लेकिन जो आदमी अक्सर से देखने के बाद यह लगता है कि आने वाले विधानसभा में हम अणम जब इस इलेक्शन में ठहरेंगे तो मैं सभी मुस्लिम लोगों से ये कहता हूँ कि आने वाले जो भी काम रहेंगे जो आदमी हमारे लिए इतना सब कुछ करता है तो हमारा भी फर्ज बनता है कि आने वाले दिनों में उनको अपने कसी तादाद वोट डालकर उनको जिताना और हमदार बनाना एक बार फिर चौथी बार हम चाहते हैं कि हमारे अड़म मास्तर हमदार <क्षण> बनना शोलापुर मध्य से इतना कहते हुए मैं अड़म मास्तर और तमाम हमारे जो मेहमान आए उनका शुक्र अदा करता हूँ